पहले दिन बेबी मकाओ निकल रहा है अंडे से और उसे दूध पिलाया जाता है। फिर 5वें दिन तक अभी तक उसकी आंखें अच्छे से खुली भी नहीं है। 8वें दिन उसके बदन में बाल बड़े बड़े हो रहे हैं। 10वें दिन उसकी आंखें थोड़ी थोड़ी खुल रही है। 14वें दिन में अब ये ज्यादा अच्छी तरह से देख सकता है। 20वां दिन अब इसका पंख बालों के भांति निकल रहा है और दिखने में ये कुछ दाढ़ी के जैसा लग रहा है। 25वें दिन अब इसके बालों में रंग आने लगा है और बाल अब पंख जैसा लगने लगा है। 30वें दिन अब ये काफी कलरफुल हो गया है और मकाओ जैसा लग रहा है। 40वें दिन अब ये पूरी तरह से मकाओ जैसा लग रहा है दोस्तों और काफी कलरफुल फेदर्स के साथ साथ बहुत क्यूट लग रहा है। 50वें दिन अब ये उड़ सकता है और पूरी तरह से विकसित हो चुका है।